तो दोस्तों स्वागत करते हैं आज के इस ब्लॉग में। और आज हमारे साथ एक बार फिर से अलवेला जी मिल चुके हैं। देख सकते हैं पीछे अलवेला जी और सन्नी भाई हैं। तो इनसे थोड़ा सा मिमिक्री सुनते हैं, काफ़ी वायरल इस समय चल रहे हैं। तो अलवेला जी पहले हमारे दर्शकों को कुछ मिमिक्री सुना दीजिए अपने अंदाज में। सबसे पहले आपकी जितने यूट्यूब फैमिली है, दर्शक हैं और जहाँ तक वीडियो जा रही है, आप सभी को मेरा प्रणाम। दोस्तों आप लोगों ने बहुत प्यार आशीर्वाद दिया, बहुत काफ़ी दिया और बहुत अच्छा लगा। और मस्ताना जी साथ में हैं और मैं चाहूँगा कि ये मस्ताना ब्लॉग यूपी है ना आपका चैनल, उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि ये बहुत अच्छा लोग वीडियो बनाते हैं, डालते हैं, रहते हैं। तो आप लोग फुल सपोर्ट कीजिए। और रही मिमिक्री बात, तो कुछ आवाज़ें हैं जो सुना देता हूँ जी। जैसे मेरा एक वीडियो वाला था सब्जी पर, तो रवि किशन सब्जी बेच रहे हैं। नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। अरे बाबू हो, हमरा दुकान पर हर हरा सब्जी बाबा भूए बाबू, नींबू बाहो बाबू, ये गर्मी में शरबत एकदम बना के पिया बाबू, पेट झरत रही तो बाबू ठीक हो जी बाबू। काहे कि बाबू जिंदगी झंड बा ए बाबू, फिर भी घमंड बा। तो ऐसे। और इसी डायलॉग को जो है रवि किशन तो बोल दिए हैं, पवन भैया अगर बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे? पवन सिंह आ जाते हैं। अरे भैया हो, प्रणाम बा। अरे हम तो कहता नहीं कि हम सब्जी का दुकान खोल दे ले मानी भाई। अजय हमारा हरा सब्जी लई ना एकदम सैड सॉन्ग सुनाई, प्यार में भी पागल हो जी बजा भैया। अरे हरा सब्जी बाटे, बैगन बा, लौकी बा, अदरक बा, आलू बा भैया। अब पीछे देखो खड़ा हमार बालू बा आए। और खेसारी जी इस डायलॉग को अगर बोले तो कैसे बोलेंगे? खेसारी के ना बेला बहुत ऐसा ही बोली ना। काफ़ी मेहनती कलाकार हैं और थोड़ा बॉलीवुड की दुनिया में आते हैं अलवेला जी। तो सबसे पहले जो है अक्षय कुमार बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे? अभी बाबू भैया मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ। अरे ये जो बैगन की दुकान है, आलू की, मतलब कि सब्जी की आपकी दुकान है, अरे मैं तो कहता हूँ छोड़ दो। अब वो बाबूराम, अरे देव ये रे बाबा, ये धंधा छोड़ देगा तो ये बाबा ठंडा कहाँ से मिलेगा रे? ये बाबा ये श्याम इसको समझा रहे। ए राजू ऐसा क्यों बात करता है? मैं तुझे मार डालूंगा। बाबू भैया इस चिरकुट को भगाओ, नहीं तो मैं मार डालू। ये रे बाबा हाल काट, ये बात बंद करो बाबा। ये राजू ये जाकर बर्तन मार रहे, ये माइला दिमाग खराब कर दिया। ऐसे बात रहता है सब। अक्षय कुमार तो बोल ही दिए हैं, तो धर्मेंद्र जी का थोड़ा सा सुनाइए, मुझे अच्छा लगता है उनका मिमिक्री। धर्मेंद्र जी, मैं हूँ धर्म सिंह। दोस्तों मैं आप सभी से कहना चाहता हूँ कि इस जो लड़के का चैनल है मस्ताना ब्लॉग यूपी, आप उसको सब्सक्राइब करो, ढेर सारा प्यार दो, क्योंकि आप लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया है और आपका प्यार पाकर मैं बहुत खुश हूँ। एक बार तो प्यार पाकर बसंती को आम भी तोड़ा था और बसंती ने जम कर खाई और मैंने उसे गुर्देल भी सिखाया था मारने के लिए, और रोज गुर्देल से आम तोड़ती है दोस्तों। और सनी देओल जी कैसे बोलेंगे? ओए पापा क्या बात करते हैं आप? ओए मम्मी आम तोड़ती है, मैं भी तोड़ूंगा। ओए अब थोड़ा आते हैं नेताओं की दुनिया में, जैसे पॉलिटिक्स की दुनिया में। आपका जो मोदी जी का आवाज़ है वो बहुत अच्छा लगता है मुझे, थोड़ा उनकी सुना दीजिए। मित्रों, भाइयों बहनों, सारे दीवाने हो गए हैं लड़के। मैं युवाओं से कहना चाहता हूं, अगर आप लोग आगे बढ़ना चाहते हैं तो भाइयों बहनों आपको मेहनत करना है। आप मेहनत कीजिए, क्योंकि भाइयों बहनों मेहनत का फल मीठा होता है, इंतजार तो करना पड़ेगा। ये तो है। अब थोड़ा सा योगी जी की सुना दीजिए मिमिक्री। देखिए ये मेहनत की बात हो रही है तो भाइयों बहनों बहुत आप लोगों को मेहनत करना है। सही बात है, मेहनत से लोग आगे बढ़ते हैं। ऐसे सब बोल देते हैं। आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए थोड़ा सा एक जो है लालू जी मेरे फेवरेट हैं, अच्छा उनका सुना दीजिए आप। पगला लोग, पगला गया है सब। इसका आवाज़ सुनता है उसका बहुत साला कहता, मारेंगे लोल पे, चढ़ जाओगे पोल पे। अच्छा ये बताइए अलवेला जी, थोड़ा पर्सनल सवाल आपसे पूछते हैं कि आपका जो वायरल होने का कारण क्या था? क्या जो है, क्या जादू कर दिए कि आपको जो है इतना लोग पसंद कर रहे हैं? कारण कुछ नहीं था, मैं 3-4 साल से वीडियो बना रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर, और आप जाकर लास्ट में मेरा देख लीजिएगा, 95 व्यू, कभी 45, कभी 30 व्यू आता था। लेकिन मैंने हार कभी नहीं माना, मैं बनाते गया। मुझे
यकीन था कि यार एक ना एक दिन अगर मेहनत करते हो तो ज़रूर फल मिलता है, आप ज़रूर वायरल होगा। इसी तौर पर बना रहे थे और वायरल हो गया। अच्छा, कितना कमा रहे हैं, कुछ हमारे दर्शकों को बताएंगे? बस प्यार आशीर्वाद से कमा रहे हैं, उन लोगों का जो प्यार आशीर्वाद है कमा रहे हैं और खा रहे हैं, बस पब्लिक का प्यार है। वो तो है, ये है पब्लिक का प्यार। मैं कामना करूँगा कि आपको जो है हमेशा मिलती रहे। और कुछ क्या कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों को? बस कहेंगे दबा कर ठोक दीजिए शेयर की बटन। हाँ, और कुछ नहीं। बटन वटन ठोक दीजिए। तो दोस्तों, ये जो है अलवेला दी मिल चुके थे, आज इधर आए हुए थे। तो आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय।